आंधी और तूफ़ान के वक़्त पढ़ने की दुआ। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका, ऐ अल्लाह मैं आपसे सवाल करता हूँ, खैरहा व खैर मा फ़ीहा व खैर मा उरसिलत बिह, इसकी खैर का और जो खैर इसमें है और उसका जिस खैर के साथ इसको भेजा गया है। व अऊज़ु बिका मिन शर्रिहा व शर्रि मा फ़ीहा व शर्रि मा उरसिलत बिह, और आपकी पनाह तलब करता हूँ इसके शर से और जो इसमें है और जिस शर के साथ इसको भेजा गया।